दुनिया भर में कोहराम मचाने वाले कोरोना ने एक बार फिर से रूप बदलकर लोगों को डराना शुरू कर दिया है। देश के कुछ राज्यों में कोरोना का नया वेरिएंट आने के बाद स्वास्थ्य विभाग सतर्क हो गया है। लोगों को सलाह दी जा रही है कि यदि आपको सर्दी, बुखार या खांसी है तो डॉक्टर से कोरोना टेस्ट करवाएं। अभी मास्क पहनना जरूरी नहीं किया गया है, लेकिन किसी व्यक्ति को यदि सर्दी, खांसी है तो उसे मास्क का प्रयोग करने की भी सलाह दी जा रही है। इन्फ्लुएंजा जैसी सांस की बीमारियों अर्थात खांसी, जुकाम, गले में दर्द, नाक का बहना, सिर दर्द और बुखार होने पर सभी मरीजों को तुरंत RT-PCR करवाने की भी सलाह दी जा रही है, ताकि इससे होने वाली गंभीरता से बचा जा सके।